अस्सलाम वालेकुम, दिस इज साज फ्रॉम सेगलमुड स्टॉक पी के। इस वक्त आपको टर्बो विस्लर्स दिखा रहे हैं जो कि आपकी गाड़ी की मफलर टिप के अंदर इंस्टॉल किए जाते हैं। स्टॉक मफलर टिप के अंदर ये लगाया जाता है सिर्फ और सिर्फ। इसके अंदर 3 साइजेस आते हैं, स्मॉल, मीडियम, लार्ज। जहां पर आपकी ये छोटी गाड़ियों में हैचबैक कार्स के अंदर ये स्मॉल लगता है, ये आपका मीडियम जो है साइज ये लगाया जाता है हैचबैक जो कि विड्स या स्विफ्ट के साइज में आती हैं, और लार्ज साइज लगाया जाता है सेडान कार्स के अंदर जो कि आपकी गाड़ी के अंदर ओरिजिनल स्टॉक मफलर टिप के अंदर लगाया जाता है। और ये एक टर्बो साउंड क्रिएट करता है जो कि आपकी गाड़ियों के अंदर एक बहुत ही स्पोर्टी लुक लेके आता है ना जबरदस्त प्रोडक्ट। तो आज अपना ऑर्डर प्लेस करें, और प्लेस करने के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें सेगलमुड स्टॉक पी के। अल्लाह हाफिज।